मिडिल क्लास मेंटालिटी के जो लोग होते हैं उनकी पहली कमी मैं बता रहा हूं, आराम। आराम पसंद आदमी होता है मिडिल क्लास का। और मिडिल क्लास का आदमी जितना आराम करता है साहब, विश्वास मानिए कोई नहीं करता है। मैं ये बात बोल देता हूं, इंटरनेट में मुझे लोग गाली देने लगते हैं, ये आप नहीं जानते कितनी मेहनत करता है, आप नहीं जानते कितनी मेहनत। तू क्या, मैं क्या लंदन से आया हूं? मैं भी इधर का ही हूं। जिस माटी का तू है उसी माटी का मैं भी हूं। मेरे को नस नस पता है, नस नस। मिडिल क्लास बहुत मेहनत, कुछ नहीं करती मिडिल क्लास।